आइए आज हम कुछ देखते हैं, मुझे कुछ मिला है अपने फ़ोटो के अंदर। ये क्या चीज़ है इसे हम देखते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि ये वास्तव में क्या चीज़ है। देखिए, आइए देखते हैं। ये देखिए, यहाँ एक फ्रूट ककड़ी लगी है। देखिए, आइए ये देखिए, फ्रूट ककड़ी मिली है मुझे। आइए इसे देखते हैं, बढ़िया फ्रूट ककड़ी है।